अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह। परिंदों की खूबसूरत आवाज़ें। आज़ाद कश्मीर, खूबसूरत वादियाँ। सेक्टर F3 एक तरफ, दूसरी तरफ साथ में रोड है, और ये नीचे की तरफ न्यू सिटी मीरपुर आज़ाद कश्मीर। जो आज़ाद कश्मीर से दूर रहते हैं दूसरे इलाकों में, सिंध, सरहद, बलूचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान, पंजाब, वो भी आज़ाद कश्मीर का विज़िट करें, फैमिली के साथ आएँ। बहुत पुरअमन ये स्टेट है, इलाका है, आप इंजॉय करेंगे और बहुत पीसफुल है। यहाँ किसी किस्म का लड़ाई झगड़ा नहीं है। पूरे पाकिस्तान में कहीं भी लड़ाई झगड़ा नहीं है। चंद लोग वो हमारे पाकिस्तान का अमन ख़राब करना चाहते हैं। अगर हमारी तारीख़ देखें तो हम प्यार और मोहब्बत करने वाले लोग हैं। अल्लाह ताला लड़ाई झगड़ों से हमको महफूज रखे और हमारे वतन को, पूरी उम्मत मुसलमान को महफूज रखे। जी नाजरीन, सुबह का टाइम है। एक खूबसूरत सी दुआ के साथ हम अपने वीडियो का इख्तिताम करेंगे। अल्लाह ताला हमारे मुल्क पाकिस्तान को सलामत रखे, नज़र बद से महफूज रखे और दुश्मन की चालों से महफूज रखे। अल्लाह ताला ने हमें 27 रमज़ान को ये मुल्क अता फरमाया है, और अल्लाह ताला हम सब को इसकी हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए। नाजरीन, आपस में प्यार मोहब्बत से रहें और एक दूसरे का एहतराम करें। आपका बहुत शुक्रिया, आपने मेरी वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक देखी। इंशाअल्लाह अगली वीडियो मैं पूरी कोशिश करूँगा कि इससे भी ज़्यादा खूबसूरत बनाऊँ। मुझे जो चीज़ खुद पसंद है वही मैं अपनी वीडियो में लेकर आता हूँ। ये सुबह की वॉक मुझे बहुत पसंद है, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद, आज़ाद कश्मीर जिंदाबाद, सारी उम्मत मुसलमान जिंदाबाद। ये सारी अल्लाह ताला की ज़मीन है, तो हम कहेंगे सारी दुनिया जिंदाबाद। मशरक़, मगरब, शमाल, जनूब, ये सब अल्लाह ताला की है।